हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम दिलावर है। तो मेरी शॉप है फ्रेंड्स इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से। तो ये मेरे पास एक सोनी का जो है ना एक टीवी है SCRT। तो इसमें ये प्रॉब्लम था कि पहले ये ऑन ही नहीं हो रहा था। तो जब मैंने ओपन किया तो ये इसका जो है ना ये यहाँ से वायर ख़राब थी। तो मैंने इसकी वायर चेंज की। तो आप देख सकते हैं कि सेट हमारा जो अभी ऑन हो गया है, लेकिन इसमें भी जो है ना साउंड का प्रॉब्लम है। तो अभी मैंने इसको खोला हुआ है तो पूरा जो है ना इसका भी आप देख सकते हैं कि ये कार्ड था। ये मेरा एक साथ दोस्त भी होता है, उसका नाम है नियाज़। तो कल पूरा दिन हम इसी पे लगे रहे। तो ये कार्ड भी हमने इसका IF जो था पूरा खोल के उसने सोल्ड किया, और ये जो इसके साथ कार्ड था ये भी हमने पूरा इसका सोल्ड किया, लेकिन इसका जो है ना साउंड का प्रॉब्लम जो है ना अभी तक वो सॉल्व नहीं हुआ। तो अभी आप देख सकते हैं कि जो है ना टीवी हमारा ऑन है, लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रही। तो ये इसका जो लेफ़्ट साइड का स्पीकर है, तो ये जब मैंने इसकी कंटिन्यूटी वगैरह चेक की तो ये भी जो है ना इसका ख़राब है, ये देख सकते हैं आप। तो इस तरह इसका ये राइट साइड का स्पीकर है। तो इसकी कंटिन्यूटी वगैरह मैंने चेक की तो कंटिन्यूटी सही शो कर रही है, लेकिन फिर भी जो है ना सेट हमारा ऑन नहीं हो रहा। तो ये देख सकते हैं इसका स्पीकर भी ख़राब है, लेकिन ये ऑन नहीं हुआ। तो फिर मैंने क्या किया कि इसको जो है ना नीचे हमारा एक और स्पीकर पड़ा हुआ था, तो वो स्पीकर भी लगा के जब चेक किया तो ये जो है ना आप देख सकते हैं कि अभी तक हमारा साउंड का प्रॉब्लम जो है ना नहीं हुआ। पूरी जो है ना हमने इसका जो मेन IC वाला था वो भी चेक किया, साउंड वाला वो भी ठीक था। उसमें जो इसकी होती है ग्राम वगैरह वो भी नहीं कर रही होती है। ये कार्ड भी सोल्ड किया, ये कार्ड भी सोल्ड किया। तो जब हम इस पे आए तो ये इसकी IF लगी हुई थी, ये आप देख सकते हैं कि ये इसका बोर्ड लगा हुआ है। इसको हमने खोल के, कल मेरा साथ दोस्त भी था, उसने भी इसको खोल के जो है ना पूरा सोल्ड किया, लेकिन उसका जो साउंड का प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हुआ। तो फिर हमने मार्केट में चेक किया तो इसकी ये पूरी जो IF है, ये जो पूरा IF का कार्ड है, तो हमें ये नहीं मिला किसी से। तो फिर आप देख सकते हैं कि इसकी जो एक इधर थी IF जो लगी हुई थी, उसमें से हमने 2 वायरें निकाली। तो आप ये देख सकते हैं कि एक हमने ये रेजिस्टेंस दी है, ये देख सकते हैं आप, ये तो अभी ये जब हम इसको ये देखिए, तो काफ़ी जो है ना वो मेरा दोस्त था, उसने इसमें जो है ना काफ़ी रेजिस्टेंस वगैरह लगा के चेक किया। तो कहीं भी क्या प्रॉब्लम आ रहा था, कभी कभी क्या प्रॉब्लम आ रहा था, लेकिन साउंड आ रही थी, कभी कलर चले जाते, कभी इस तरह आगे से डिस्प्ले वगैरह जो वो सही नहीं आता था। तो फाइनली हमने ना इस पर कोई 8-10 रेजिस्टेंस जो है ना हमने मुख्तलिफ वैल्यू की जो है ना लगाई। तो फाइनली ये जो है ना इसमें साउंड ठीक थी। तो अभी मैं इसको ये रेजिस्टेंस लगा के, तो आप ये देख सकते हैं। आपको बार-बार लाके ना रखनी पड़ेगी। तो ये एक बहुत टिपिकल फॉल्ट था। तो फाइनली जो है ना वो मेरा जो दोस्त था उसने इसको जो है सोल्यूशन निकाला है, क्योंकि इसका भी जो है ये बोर्ड है IF का, ये वाला ये मार्केट में नहीं मिल रहा, क्योंकि पुराना सेट है काफ़ी। तो अभी मैं इसको सोल्व करके आपको बताता हूँ इसकी साउंड का। तो ये अभी मैंने इसके साथ वायर जो है वो लगा दी है। तो अभी मैं इसका जो है ना प्लग इन करता हूँ। ये देखते हैं कि ये जो साउंड का प्रॉब्लम है हमारा ये सॉल्व हो गया है। ये जो एक रेजिस्टेंस थी ये लगा के, तो आगे अभी जो है ना इस पर हमारा जो है ना कलर वगैरह डिस्प्ले वगैरह
खजूर लेके मैंने इसका अल्हम्दुलिल्लाह बीज बिल्कुल निकाल के ठीक है। इसमें बादाम स्टफ कर दिया है। स्टफ करने अभी के मैं क्या बाद कर रहा हूँ, आप ये इसका जो है लेके ना, रोल पट्टी ये जो समोसे वाली जो होती है लेफ़्ट वाला स्पीकर है ये ख़राब है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मेरे पास एक और स्पीकर पड़ा हुआ है, मैं इसको चेंज करके इसको फिर फिट करके मैं आपको जो है ना दोनों स्पीकरों की साउंड जो है ना चेक करवाता हूँ। थोड़ा सा शीरा इस पे डलेगा और तिल डलेंगे। ये अभी जो है ना स्पीकर में आवाज़ आ रही है। नहीं है पतलावा टाइप हो गया। तो ये इसका जो लेफ़्ट वाला स्पीकर था, ये स्पीकर था, देख सकते हैं आप, ख़राब है, लेकिन ये है कि इसकी कंटिन्यूटी और अभी शो नहीं हो रही, बिल्कुल डेड हो गया। तो अभी उसकी जगह पे ना ये जो हमने दूसरा और स्पीकर किया है, अभी देख सकते हैं कि आपने इसके जो है ना ये लेफ़्ट और ये राइट दोनों स्पीकर जो हैं वो अपने अभी इसके दोनों इंस्टॉल कर दी। तो अभी मैं इसका प्लग लगा रहा हूँ। प्लग लगा दिया है। तो आगे इसका जो है ना आप अच्छा, तो ये देख सकते हैं कि हमारा जो साउंड का प्रॉब्लम है वो फाइनली जो है ना सॉल्व हो गया। मैंने वो घर के काम के लिए एक औरत को रखा है, तो हमने उसी के साथ मसरूफ हैं। चलो तुम उसके लिए एक कप चाय तो पिला दो मुझे। तो वो जो रेजिस्टेंस थी जी ठीक है। वो ये देख सकते हैं कि हमने ये इसके ऊपर IF है जो इसके ऊपर ही रख दी है। तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो है ना इसका साउंड का प्रॉब्लम जो हल हो गया। तब इसको मैं बैक कवर लगा रहा हूँ। सफाई के बारे में तुम्हें सोफिया ने अच्छी तो तरह इस तरह समझा की दिया। जो है ना अब जरा वीडियोस किचन के को लिए मेरा समझो। चैनल सब्सक्राइब कर लें और सुनो वो, और लाइक और अगस्त कमेंट्स साहब भी की कर खाना दिए। जरा जल्दी तैयार करना शुक्रिया। होगा। कोई मुख्तलिफ खाना खाते हैं? नहीं, परहेजी खाना नहीं खाते, बस जरा खाना जल्दी तैयार करना पड़ता है क्योंकि वो 12 बजे खाना खा लेते हैं। हमें